आपने भी इस तरह की जिप्सी को सड़क पे चलता हुआ जरूर देखा होगा, जो ऊपर से बिना छत के ही होती है। लेकिन यहाँ पर सवाल यह आता है कि बारिश में ये कैसे चलती होगी, क्या इसमें पानी नहीं जाता? तो देखिए, सबसे पहले आपको बता दूं कि इस जिप्सी को लोग अलग अलग गाड़ियों के पार्ट्स का यूज करके बनाते हैं, जो बिना छत के कमाल की लगती है। आपको बता दूं कि कुछ गाड़ियों में ऐसे छत आते हैं, लेकिन बहुत सारी गाड़ियों में ऐसे छत नहीं आते। लेकिन लोगों को बिना छत वाली जिप्सी पसंद आती है, और इन जिप्सी को लोग बारिश में कभी बाहर नहीं निकालते, क्योंकि इसे बारिश में चलाने पर इसके सारे वायरिंग और इक्विपमेंट खराब हो जाएंगे। और इतना ही नहीं, इसमें जंग भी लग जाएगा, जिसके कारण इसके पार्ट्स खराब होने का डर रहता है। मतलब इससे भौकाल सिर्फ बिना बारिश वाले दिनों में ही मनाया जा सकता है।